उत्तर प्रदेश में कुछ रेलवे स्टेशनों का जो है नाम परिवर्तित किया गया है। इनके पुराने नाम और नए नाम इस प्रकार हैं। जायस, गुरु गोरक्षनाथ धाम, अकबरगंज, मां अहरबा भवानी धाम, फुर्सतगंज, तपेश्वर धाम, वारिसगंज हाल्ट, अमर शहीद भाले सुल्तान, निहालगढ़, महाराजा बिजली पासी, बनी रेलवे स्टेशन, स्वामी परमहंस स्टेशन, मिसरौली मां कलिकान धाम, कासिमपुर हाल्ट, जायस सिटी। इससे पहले भी 2023 में नाम बदले गए थे।